I'm here to make you aware about the earthquake, what you have to do and don'ts before earthquake, after earthquake, and during the earthquake. ठीक है, तो मैं तुम्हें बताऊंगा यहाँ पे कि तुम्हें क्या करना है अगर जब earthquake से पहले, earthquake के दौरान और earthquake के बाद. ठीक है, टेक्टोनिक प्लेट्स मूव करती है, उसकी वजह से earthquake आता है. ठीक है, तो earthquake के बाद वाइब्रेशंस होते हैं, उससे तुम्हारी क्या होती है, बिल्डिंग कोलैप्स कर सकती है ना. तुम्हारे जो सप्लाईज हैं, इलेक्ट्रिक सप्लाईज, वो